गुरु गोविंदाय नमः। भगवान रामचंद्र जी लंका विजय करके पुष्पक विमान में वीर बजरंगबली, माता सीता, लक्ष्मण, भगवान विभीषण इत्यादि सब वानरों के साथ और भालू के सेना के साथ लौट रहे थे। तो भगवान सब दिखा रहे थे कि देवी, हे सीते, देखो मैं यहाँ पर रावण का वध किया था, यहाँ हमारे बीच लड़ाई हुआ था, यहाँ हमने पुल बांधा है समुद्र पर। इस तरह से भगवान बताते आ रहे थे और सब मैया देख रही थी, बड़ी रोमांचित हो रही थी। ठीक उसी समय में पुष्पक विमान जो है ऋषिमुख पर्वत के ऊपर आया। पर्वत में आते ही बजरंगबली की आँख से आंसू गिरने लगा। भगवान पूछे, हे वीरवर, इतने बड़े संग्राम में कभी आपका आँख से आंसू नहीं गिरा, आज क्या है, क्या आप रो रहे हो? तो बजरंगबली बोले कि प्रभु, जननी जन्मभूमिश्च स्वर्गादपि गरीयसे हैं। भगवान बोले, ऐसा बात है वीर बजरंगबली? बोले, हाँ प्रभु, ये जो पहाड़ दिख रहा है ना, ये मेरा जन्मभूमि है। वो जो दिख रही है ना माता बैठी है, वो मेरी माँ है। तुरंत भगवान बोले, पुष्पक नीचे चलो। पुष्पक विमान नीचे आता है, भगवान सब उतरते हैं, माता को प्रणाम करते हैं। मैया देखते हैं कि पूरा राम दरबार है। मैया बड़ी खुश होती है, बजरंगबली को गले से लगाती है। बजरंगबली दंडवत प्रणाम करते हैं, बोले, धन्य है बेटा, तुम्हारे जैसे बेटा पर गर्व है, क्योंकि तुम आज, लोग माता पिता को धन दौलत देते हैं, तुम आज मेरे को मेरे इष्ट से मिला दिया। सारे संसार की सृष्टिकर्ता माता पिता से तुम मिला दिए हो। तब भगवान वीर बजरंगबली बोले मैया के पूछने पर कि माता, हमें यहाँ समुद्र इस पार से एक ही छलांग में समुद्र को पार होकर के गए, फिर बहुत राक्षस को मारे, माता सीता का पता लगाया, सब पाटिका को उजाड़ दिए, फिर पुल बंधा, वीरवर लक्ष्मण जी को शक्ति बाण लगा, प्रभु को नागपाश में बांध दिया गया, फिर पाताल में ले जाके महे रावण और रहे रावण के ये में रहना पड़ा। मैया गुस्सा हो गई और थोड़ा सा हट के जाके एक पहाड़ पर बैठ गई। जैसे बैठी, उनका पयोधर से दूध का एक फुहारा उस पहाड़, विराट पहाड़ पर गिरा। गिरते ही पहाड़ में भारी विस्फोट हुआ, फट गया पहाड़, भूकंप आ गया, काला काला बादल छा गया। भगवान बोले, ये क्या? तो फिर बजरंगबली बोले, माता वहाँ बैठी है, उनके पौधर का दूध पड़ा है प्रभु, हम उसी दूध को पिए हैं। मैया कहती है, नहीं नहीं बजरंगबली, तुम गलती की हो, तो मेरा दूध पिए और उसका भगवान को लंका जीतने के लिए इतना दिक्कत हो? धिक्कार है तुम जैसे बेटा को, धिक्कार है।